साउंड इफेक्ट्स ये एक ऐसी चीज है कि अगर ये हमारी वीडियो में ना हो ना तो हमारा वीडियो बिल्कुल फीका फीका लगता है। और अगर हमारे वीडियो में जैसे ही साउंड इफेक्ट्स ऐड होते हैं तो लिटरली ये हमारे वीडियो में 4 चांद लगा देते हैं, कुछ इस टाइप से। लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ, दबा दो जल्दी। कीमती है। तो अब मैं आपको सबसे पहले वो सारे के सारे साउंड इफेक्ट्स को एक एक करके सुना देता हूँ जो एल्ग्रो, डिकोडिंग वाइटी, स्टेप ग्रो एंड मैं भी अपने सारे वीडियोस में यूज करता हूँ। पहले आप लोग इन सभी साउंड इफेक्ट्स को सुन लीजिए और फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। ओके, तो चलो सुनाता हूँ। ओके, तो गाइस आप लोगों ने सभी साउंड इफेक्ट्स को सुन लिया होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इन सभी को आपको डाउनलोड कैसे करना है। तो गाइस इसके लिए मैंने एक गूगल ड्राइव की लिंक क्रिएट की है और इसमें से आप लोग सिंपली सारे साउंड इफेक्ट्स को बिल्कुल इजीली डाउनलोड कर पाओगे। और ये गूगल ड्राइव की लिंक आपको मिलेगी मेरे टेलीग्राम चैनल पर। और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप लोग वहाँ से जाकर अपने सारे साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर लेना। और गाइस आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पर साउंड इफेक्ट्स के अलावा और भी बहुत कुछ मिलेगा। मतलब कि मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर हर 1-2 दिन में अपने सब्सक्राइबर्स को कुछ न कुछ देते रहता हूँ। तो अगर आप चाहो तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और गाइस अगर आपको अपने हर एक न्यू वीडियो के लिए अलग अलग वीडियो क्लिप्स चाहिए तो आप लोग मेरा ये वाला वीडियो देख लीजिए। इसमें मैंने बताया कि कहाँ से आप अनलिमिटेड वीडियो क्लिप्स को डाउनलोड कर सकते हो। तो ओके गाइस, अब मैं चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।